हेलो दोस्तों, नमस्कार। वेलकम टू पीके स्पेशल क्लासेज। पीके स्पेशल क्लासेज में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम लोग बात करेंगे इलाहाबाद हाई कोर्ट ग्रुप सी में जो टाइपिंग टेस्ट होगा वह किस प्रकार का टाइपिंग टेस्ट होगा। बहुत से कैंडिडेट ने मुझे मैसेज किया है कमेंट बॉक्स में कि जो ग्रुप सी का टाइपिंग टेस्ट होगा वह किस फॉन्ट पे होगा। तो चलिए आज हम लोग बात करते हैं कि किस फॉन्ट पे होगा तथा इसका प्रोसेस क्या है, इसमें नंबरिंग किस बेस पे होगी। दोस्तों, सबसे पहले मैं बताना चाहूँगा कि 5 गुना कैंडिडेट पास किए जाएंगे टाइपिंग टेस्ट के लिए, अर्थात 1000 इसमें सीट है ग्रुप सी में, तो इसमें 5000 कैंडिडेट पास किए जाएंगे टाइपिंग टेस्ट देने के लिए। मैं आपको ये बताना चाहता हूँ, इसमें देखिए आप लिखा है हिंदी इंग्लिश टाइपिंग टेस्ट जो है 25/30, अर्थात हिंदी का 25 WPM होना चाहिए और जो इंग्लिश का है वो 30 WPM होना चाहिए। यदि आपका इतना होता है 30 और 25 हिंदी में, तो आपको 25 मार्क्स हिंदी में मिलेंगे और 25 मार्क्स इंग्लिश में मिलेंगे। चलिए दोस्तों, सबसे पहले हम बात करते हैं हिंदी टाइपिंग टेस्ट की। हिंदी कंप्यूटर टाइप टेस्ट के लिए 250 शब्द का पैसेज दिया जाएगा आपको। लगभग 250 शब्द का पैसेज दिया जाएगा। ये जो टाइपिंग टेस्ट होगा ये कंप्यूटर पर ही होगा। आप याद रखिएगा, टाइपिंग टेस्ट कंप्यूटर पर ही होगा। तो इसमें 250 शब्द का पैसेज होगा जिसको आपको 10 मिनट में टाइप करना है। इसका जो फॉन्ट है वो मंगल फॉन्ट है। मंगल फॉन्ट में इनस्क्रिप्ट कीबोर्ड बेस अपॉन यूनिकोड, याद रखिएगा, इनस्क्रिप्ट कीबोर्ड है बेस अपॉन यूनिकोड पर है ये मंगल फॉन्ट है। यदि आपको मंगल फॉन्ट नहीं है आपके पास तो मैं डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दिया हूँ, आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। तथा दूसरा लिंक दिया हूँ कि आप अपने कंप्यूटर में कैसे इंस्टॉल करेंगे मंगल फॉन्ट, वो आप वहाँ से देख के इंस्टॉल कर सकते हैं। स्टेप बाय स्टेप दिया गया है। नेक्स्ट आते हैं दोस्तों इंग्लिश टाइपिंग टेस्ट के लिए। इसमें 300 शब्द दिए जाएंगे और टाइमिंग आपकी 10 मिनट होगी। इसमें याद रखिएगा 300 शब्द दिए जाएंगे और जो टाइपिंग टेस्ट का जो टाइम होगा वो 10 मिनट का होगा। इसमें भी 10 मिनट है और 10 मिनट हिंदी में, लेकिन हिंदी में 250 शब्द है और इंग्लिश में 300 शब्द है। मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि जो पैसेज का प्रकार होगा, लगभग जो पैसेज का प्रकार होगा, मैं एक हिंट देना चाहता हूँ आपको कि जो जजमेंट और आर्डर्स आते हैं इलाहाबाद हाई कोर्ट में, आप साइट पे जाके वहाँ से चेक कर सकते हैं जजमेंट और आर्डर, उस टाइप का पैसेज दिया जाएगा। और उसमें आप याद रखिएगा जो कॉमा, पूर्ण विराम और अल्प विराम, ये सब जो चिन्ह होते हैं इसमें अधिक यूज किए जाते हैं। और उसका रिजल्ट आपको पता है, रिजल्ट लगभग अगस्त लास्ट या सितंबर में आ जाएगा, क्योंकि इसका प्रोसेस हो चुका है और काम तेज़ी से चल रहा है। तो दोस्तों, इसमें एक चीज़, हाँ, हिंदी के लिए मैंने पहले भी बताया था कि आपको यदि मंगल फॉन्ट का सॉफ्टवेयर चाहिए, मंगल फॉन्ट चाहिए आपको, तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वहाँ से लिंक से आप डाउनलोड कर सकते हैं। तथा किस प्रकार से इंस्टॉल करेंगे वो भी दूसरा लिंक मैं दिया हूँ, वहाँ से आप स्टेप बाय स्टेप देख सकते हैं। तथा वहाँ से आप अपने कंप्यूटर में इंस्टॉल करके हिंदी टाइपिंग आराम से कर सकते हैं। तो दोस्तों, यदि आप मेरा वीडियो सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूँगा तो आपको उसका नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। धन्यवाद।